तो शिवजहर दोस्तों देखिए, हमारे गांव का नज़ारा। कुम्हर्रा गांव में बहुत ही खतरनाक पानी गिरा हुआ है, जिससे मेड़ पार पूरे टूट गए हैं। ये मेरा घर दिख रहा है सामने। बहुत ही ज़बरदस्त बारिश हुआ है। कुम्हर्रा गांव का नज़ारा है, देखिए किस प्रकार यहाँ बहुत ही हरा भरा पेड़ पौधे, चारों तरफ जंगल, हरियाली ही हरियाली, और बहुत अधिक वर्षा हुआ है। यहाँ देखिए कुम्हर्रा गांव का नज़ारा है। बहुत अधिक बाढ़ आने से सब मेड़ टूट गए हैं। आपकी इधर वर्षा हुआ है या नहीं, कमेंट करके बताएं दोस्त।